The Hollongi Huto Landowner Forum has announced for a mass meeting on 10th of March to discuss on the problems faced due to earth cutting in the Hollongi area recently. The forum has appealed to all the people residing in Hollongi area to attend the meeting at Mama Nursery in Hollongi. Addressing a press conference, convener of the forum, Tai Mama, said that the meeting has been convened to have a discussion on the after effects of landslide and floods damaging the township, including the Doni Polo Airport, Hollongi. Meanwhile, a co-convener, Yowa Bullet, emphasized on the need to have a safe water treatment plant since Hollongi is in the pipeline to be under the Unnatural Smart City project. Well, Yowa also mentioned on the proper disposal of waste done by the earth cutting, and it should be done systematically, he said. कुछ साल से आज तक हमारा होलोंगी जो है दबने जा रहा है ड्यू टू आर्ट कटिंग का टेक्निकल से आर्ट कटिंग नहीं होने के कारण से हमारा जितना होलोंगी में कोई भी जनजाति जो माटी तोड़ा अपना लैंड लॉर्ड खरीद के रखा है उनसे मैं स्पेशल अपील करता हूँ 10 तारीख को आप लोग जितना भी होलोंगी एरिया में जो माटी मालिक है आप लोग आइएगा। ये एक्चुअली लैंड कटिंग जो ये एक्चुअल फेलर ऑफ द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और सरकार का भी थोड़ा देख के एनओसी देना चाहिए था। तो अभी आप देखिए एयरपोर्ट तो डूब रहा है, लास्ट टाइम भी एयरपोर्ट बाउंड्री वाल गिर गया, एयरपोर्ट को हाईवेज डूब रहा है। तो आप देखिए अगर ये ऐसे इसको अगर टेक्निकली नहीं करेगा आगे जाके जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट जो एयरपोर्ट को जो पानी सप्लाई देता है वो भी बाद में पानी खत्म हो जाएगा। इसलिए हम सरकार को चाहता है कि इको सेंसिटिव जोन जो वाटर जहाँ में WTP बनाया ना उसको इको सेंसिटिव जोन बना। और सीएम साहब को मैं जनवरी 10 तारीख इसी साल में मिला था, उस समय सीएम साहब को मैं इस बात को थोड़ा विचार किया था, उनको जिक्र किया था कि सर आप उसको थोड़ा ध्यान से देखें।